SJ20 डुअल लेंस फर्स्ट डुअल एक्शन कैमरा, जिसकी डिस्प्ले स्क्रीन 1.3 इंच और 2.29 प्राइमरी स्क्रीन, जिससे यह कैमरा उन एडवेंचर और क्रिएटिव लोगों के लिए एकदम सही है जो एक ही समय में दो अलग अलग पर्सपेक्टिव कैप्चर करना चाहते हैं। 4K रेजोल्यूशन 2K 60/30 रेजोल्यूशन और 180 पिक्सल्स के साथ क्रिस्प 4K फुटेज, 800 mAh बैटरी लाइफ, 8 आवर ड्यूरेशन, वर्टिकल वीडियो, डिजिटल जूम X8, स्लो वीडियो, टच स्क्रीन मेन्यू, जिसका वेट है 370 ग्राम। और ऐसे ही अपडेट्स के लिए फॉलो जरूर करें।